महर्षि कर्वे स्त्री शिक्षण संस्था के कमिंस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग फॉर वुमेन्स नागपुर द्वारा गुरुवार को कमिंस नर्चरिंग ब्रिलियंस स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में कमिंस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के सरकारी संबंध के उपाध्यक्ष कैथरीन वैन, कमिंस इंडिया के मुख्य प्रशासनिक अधिकारी आशीष अग्रवाल मुख्य अतिथि के साथ प्रबंधन सदस्य एस गाड़गे, एच अंबासेलकर, एस चितले, इस अवसर पर एमकेएसएस के सीताबाई नरगुणकर कॉलेज ऑफ नर्सिंग की प्राचार्य डॉक्टर रूपा वर्मा, कमिंस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग फॉर वुमेन की कार्यवाहक प्राचार्य डॉक्टर संजीवनी शास्त्री, संकाय सदस्य छात्र छात्राएं और उनके माता पिता भारी संख्या में उपस्थित रहे। इस अवसर पर प्रोफेसर हर्षवर्धन खरपटे ने संस्था की छात्रवृत्ति, कॉलेज की प्रगति और अन्य छात्रवृत्तियों के बारे में जानकारी दी, जो छात्रों के लिए फायदेमंद है क्योंकि छात्रवृत्ति शिक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस अवसर पर कमिंस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग द्वारा 10 छात्रों को उनके बेहतर भविष्य के लिए स्कॉलरशिप और लैपटॉप भी दिए गए। वहीं कार्यक्रम में कॉलेज के सरकारी संबंध के उपाध्यक्ष कैथरीन वैन और मुख्य प्रशासनिक अधिकारी आशीष अग्रवाल ने अपनी प्रेरक बातों के साथ सभा को संबोधित किया। कैथरीन वैन ने छात्रों के तैयारियों, सवाल पूछने की हिम्मत के बारे में महत्वपूर्ण टिप्स दिए। इस तरह छात्रों के प्रोत्साहन के साथ ये कार्यक्रम संपन्न हुआ। So, we were thinking to discuss this matter, but anyhow we could not get enough time to discuss the new courses and expansion planned by the sanstha. Three points were given by her. We prepared, take a reasonable risk and speak up. In fact, I was not prepared to deliver any lecture. Sanjivani madam told me that you have to say something after as a presidential address because the flight from Pune was delayed and Mr. Shastri was to come along with the other management people from Pune and the flight was cancelled. So I was made a scapegoat and asked to deliver the presidential address. Anyway, the three tips, I took it very seriously. That's something new for dignitaries on the dais, Ms. Catherine, Mr. Ashish, Amit Lele sir, and all the management members, Dr. Rupa Verma ma'am, all the dignitaries of the dais, teaching staff, non-teaching staff, and my dear students and invitees and parents. I am grateful to Cummins India for helping our students in the form of Nurturing Brilliance Scholarship to pursue their engineering studies without hassle. The scholarship has reduced the economic burden of the parents of awardee. Similarly, CIL is providing financial help in upgrading infrastructure so that our students get the knowledge about the latest technologies. This has helped our college to come up as one of the most preferred colleges in Vidarbha region. I extend my gratitude to Ms. Catherine for accepting our invitation and giving away the scholarships and laptops to the students and guiding us in spite of her busy schedule. Thank you so much, Dr. Shastri ma'am. Other honorable guests, thank you for having me here today. I'd just like to extend my gratitude to the college management and the principal for having me here today. And me and my colleague Ashish, we're delighted to be here to spend the day with you. I saw the program for the whole week, and I'm very sad that I'm not going to be here for the rap battle and the talent show. It looks like you're going to have a really great week. Over the past years, Cummins has had the opportunity to work with the college. And at Cummins, we believe that we are only as successful as the communities in which we live and work. We have a strong commitment to making sure those communities are healthy. Today, as I stand here to hand over the scholarships and welcome the students to the Cummins family, my excitement and joy, I don't even have words. It has no bounds. Dean Van Wey, my dear friend and colleague, Mr. Amit Lele, my colleague from Cummins, Dr. Shastri, Principal CCW, Hemanji,
Shrikant Chitleji, Shrikant Gadgilji, and Ms. Rupa Vard. It's my honor and delight to be here. If you don't mind, मैं थोड़ा हिंदी और थोड़ा इंग्लिश में बोलूँगा. मराठी मुझे नहीं आती, नहीं तो मैं मराठी में भी थोड़ा सा बोल लेता. Sorry for the drama which happened here. I think गणपति बाबा ने बोला अगली बार उसको कोट पहन के मत आना. So अगली बार मैं कोट पहन के नहीं आऊँगा. महर्षि कर्वे स्त्री शिक्षण संस्था का हमारा कमिंस इंजीनियरिंग कॉलेज है. आज जो प्रोग्राम होने जा रहा है उसमें 10 लड़कियों को कमिंस इंडिया लिमिटेड के तरफ से स्कॉलरशिप देने वाले हैं, और वो स्कॉलरशिप के अंतर्गत उनकी पूरी ट्यूशन फीस, एग्ज़ाम फीस और 3000 रुपीज़ पर ईयर उनको स्टेशनरी चार्जेस ऐसे पूरे मिलने वाले हैं. और इसके अलावा एक डेल का लैपटॉप भी कमिंस कंपनी के तरफ से उनको दिया जाने वाला है. ये जो स्कॉलरशिप है वो उनको पूरे 4 साल में इंजीनियरिंग करने के लिए मिलने वाली है. और उसके साथ सिर्फ स्कॉलरशिप नहीं तो उनका मेंटरिंग भी चलता है. तो कंपनी के तरफ से कुछ मेंटर्स अलॉट किए जाते हैं इन बच्चियों को, और थ्रू आउट द 4 ईयर्स उनको मेंटरिंग भी किया जाता है और उनको प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी कमिंस इंडिया लिमिटेड की तरफ से दी जाती है. मैं हेमंत अंबासलकर, वी आर डायरेक्टर्स फॉर दिस इंस्टीट्यूट. लड़कियों को एजुकेट करना, एम्पावर करना, ये हमारा काम है. अब इसमें कन्वेंशनली सभी कोर्सेस आते हैं, कॉमर्स है, फाइनेंस है, इकोनॉमिक्स है, इंजीनियरिंग है, नर्सिंग है. पर्टिकुलरली हम लोग फैशन डिज़ाइन, नर्सिंग और इंजीनियरिंग यहाँ पर कॉन्सनट्रेट कर रहे हैं. लेकिन संस्था का एक अभी विचार यह है कि और भी, जैसे मशीन लर्निंग है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, डॉक्टर MBBS है, आयुर्वेद है, ये कोर्सेज भी हम लोग लड़कियों के लिए यहाँ पे जल्दी चालू करेंगे. और इसमें बहुत हम देख रहे हैं कि ऐसे नए फील्ड्स, आज ही कमिंस की हेड भी आई है यहाँ पे, लाइजन हेड. तो जो फील्ड अमेरिका में है, इंग्लैंड में है, वहाँ पर भी वो जो फील्ड में अभी बच्चियों को, लड़कियों को स्कोप मिल रहा है, वो हम यहाँ पे लाना चाह रहे हैं. और जल्दी ही आगे 5 साल के अंदर ही आप देखोगे कि कुछ नए कोर्सेस हमारे यहाँ पे चालू किए जाएंगे. यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर इतना है, हमारे पास लैंड भी है और डोनर्स भी है, और लोग पार्टिसिपेट करते हैं, खुद होके आगे आते हैं कि हम इसमें मदद करेंगे. क्योंकि ये संस्था अभी 125 साल पुरानी है, इसका नाम है और रिस्पेक्टफुली नाम लिया जाता है. इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि अगले 5 साल में हम नए कोर्सेस स्टूडेंट्स के लिए ला पाएंगे और उनका भविष्य निश्चित ही उज्ज्वल हो जाएगा. NBCN न्यूज़ के लिए अजित कुंवर के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट.